कि अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, जिसका मफहूम है कि जिससे मैं हिदायत दूं उसे कौन गुमराह कर सकता, और जिसे मैं गुमराह कर दूं उसे कौन हिदायत दे सकता। अब इसी आयत की तशरीह हजरत ने जो इरशाद फरमाई वो ये है कि जब भी नेकी करो उस नेकी को अल्लाह से मंसूब करो, हिदायत पाते जाओ, और जब भी गलती करो खुद से मंसूब, कभी भी गुमराह नहीं। ये इससे आसान नहीं किया जा सकता इस बात को कि इंसान लाइफ में जब चलता है तो उससे खैर के काम होते हैं अल्लाह के हुक्म से। जब भी अल्लाह की याद आए ना तो हमेशा ये बात याद रखना कि अल्लाह ने पहले याद किया है तो आपने याद किया, क्योंकि तुम चाह भी नहीं सकते जब तक अल्लाह ना चाहे। तो अपनी नेकी को अल्लाह से जोड़ना, ये अल्लाह की तौफीक है ताकि तकब्बुर ना आए, तो हिदायत का रास्ता खुलता रहेगा।